दोस्तों, आज की वीडियो में आपको मैं जानकारी दे रहा हूं तुलसी घनवटी के बारे में। किस तरह की यह मेडिसिन होती है, क्या इसके फायदे हमें मिलते हैं, क्या इसके सेवन का तरीका और सावधानियां रहती हैं। तो अपनी वीडियो के मेन कंटेंट को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले मैं आपको इंट्रोड्यूस कराता हूं तुलसी घनवटी के साथ में। जैसा कि आप देख रहे हैं, मेरे पास में एक छोटी सी डिब्बी रखी है जिसमें कुल मिलाकर के 40 ग्राम तुलसी घन की वटी आपको अवेलेबल होती हैं। फिलहाल मेरे पास ये पतंजलि कंपनी की अवेलेबल है, मार्केट में आपको दूसरी कंपनियों की भी यह उपलब्ध हो जाती है। बात करें इस मेडिसिन में मिलाए गए इंग्रेडिएंट्स के बारे में, तो इसके अंदर केवल एक ही इंग्रेडिएंट होता है तुलसी, और तुलसी का भी घन निकाल करके टैबलेट्स तैयार की जाती हैं। घन निकालना आयुर्वेद का एक विशिष्ट प्रोसीजर होता है जिसमें किसी मेडिसिन के एक्सट्रैक्ट को निकाल करके उसकी मेडिसिन तैयार की जाती हैं। तो कुल मिलाकर के यह एक सिंगल हर्ब मेडिसिन है और इसके फायदे जो हमें मिलते हैं, जितने भी फायदे तुलसी का सेवन करने से हमें मिलते हैं वो सब इस तुलसी घनवटी से मिलते हैं। अब तुलसी एक बहुत अच्छा एंटी वायरल, एंटी बैक्टीरियल, एंटी ऑक्सीडेंट, एंटी एजिंग तत्व होता है, एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टीज ये रखता है। तो इन सब बातों का मतलब क्या होता है? एंटीवायरल का मतलब हुआ कि शरीर में विषाणुजन्य जो भी रोग होते हैं, चाहे वह वायरल फीवर हो, चाहे वह वायरल डिसीज के कारण होने वाली स्किन की डिसीज हर्पीज हो, उनमें यह आपका जो है काम करता है। वायरल इन्फेक्शन के कारण मम्स फूल जाना, उसमें भी इसका जो है यूज किया जा सकता है। बैक्टीरियल डिसीज होती हैं, सीजनल एलर्जीज होती हैं, मौसम का चेंज होने पर जुखाम, खांसी, नजला, छींके, कफ की उत्पत्ति आदि रोगों में इस तुलसी घनवटी का यूज किया जा सकता है। ऐसे लोग जिनको सांस लेने में दिक्कत होती है, तो ऐसे लोगों के लिए भी तुलसी घनवटी काफी अच्छा रहती है, चूंकि यह महीन श्वास नलिकाओं के ऊपर अपना इफेक्ट देती है और सांस खुलकर इसका सेवन करने के बाद में आने लगता है। तुलसी का सेवन करना बॉडी की इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए भी काफी गुणकारी रहता है। शरीर की रोग प्रतिरोधी शक्ति जिन लोगों की कमजोर रहती है, ऐसे लोग नियमित तौर पर तुलसी घनवटी का सेवन यदि करते हैं तो वो बार बार बीमार पड़ने की समस्या से बच जाते हैं। उसके अलावा तुलसी का सेवन करने से साइनसाइटिस का रोग, जिसको नासा विवर शोथ बोल दिया जाता है, काफी अच्छा लाभ यह करती है। नाक से और गले से हरे पीले रंग का बलगम आना, उसको निकालने में भी यह हेल्प करती है। बहुत अच्छा यह एक्सपेक्टोरेंट का भी काम करती है। शरीर में होने वाले छोटे मोटे दर्द की समस्या को भी तुलसी नाश करती है, चूंकि यह एक उष्ण प्रकृति की जड़ी बूटी होती है। इन सब के अलावा ओवरऑल एक हेल्थ वेलनेस के लिए, लीवर को सपोर्ट करने के लिए, बॉडी को उष्णता प्रदान करने के लिए, आवाज को मधुर बनाने के लिए, आंखों के लिए यह तुलसी काफी गुणकारी, काफी हितकारी मानी जाती है। तो फ्रेंड्स, ये तो रहते हैं कुछ मोटे मोटे फायदे जो तुलसी घनवटी का सेवन करने से हमें मिलते हैं। बात करें इसकी सही डोजिंग और सेवन विधि के बारे में, तो इसकी जो नॉर्मल एक डोज रहती है सेवन करने के लिए, एक समय में आधा ग्राम से लेकर के 1 ग्राम तक तुलसी घन का सेवन हमें करना चाहिए। चूंकि पतंजलि की जो यह तुलसी घनवटी है, इसमें प्रत्येक टैबलेट में 500 mg तुलसी घन मिलाया गया है, तो एक समय में एक टैबलेट, अधिकतम 2 टैबलेट का सेवन किया जा सकता है नॉर्मल अडल्ट इंसान के द्वारा। यदि छोटे बच्चे हैं 5 साल से लेकर के 14-15 साल तक की आयु में, तो उनके लिए केवल एक टैबलेट सुबह शाम सेवन करना पर्याप्त रहता है। जो बच्चे 5 साल से भी छोटे हैं, उनको आयु के उसी अनुपात में आधी गोली, चौथाई गोली अथवा उससे भी कम गोली को थोड़ा घिसकर शहद के साथ चटा देने से काफी अच्छा यह लाभ आपको करती है। सामान्य तौर पर तुलसी घनवटी को सेवन करने के लिए सबसे अच्छा ऑप्शन रहता है कि गाय के दूध के साथ में सेवन किया जाए, हल्दी वाले दूध के साथ में सेवन किया जाए, अथवा सामान्य गुनगुने पानी के साथ में इसका सेवन आप कर सकते हैं। इसके सेवन काल में विशेष रूप से यदि आप विटामिन सी युक्त पदार्थों का सेवन करते हैं, जैसे कि आंवला आप खा रहे हैं, जैसे कि सिट्रस फैमिली का एक फ्रूट आप डेली खा रहे हैं,
तो काफी अच्छा बेनिफिट आपको इससे मिलता है। च्यवनप्राश आदि काफी सेवन करने से इस तुलसी घनवटी का जो रिजल्ट है वो काफी ज्यादा बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स, यह तो रही बेसिक जानकारी इस तुलसी घनवटी के बारे में। सबसे लास्ट में बात करते हैं हम इसकी प्राइसिंग की। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि मार्केट में अलग अलग कंपनी की है उपलब्ध होती है, और अलग अलग कंपनियों के रेट में थोड़ा डिफरेंट आपको देखने के लिए मिल सकता है। फिलहाल पतंजलि की जो तुलसी घनवटी मेरे पास में रखी है 40 ग्राम की पैकिंग में यह रहती है, और 90 रुपये इसकी कॉस्ट पड़ती है। क्योंकि एक टैबलेट 500 मिलीग्राम की है, तो कुल मिलाकर के 80 टैबलेट इसके अंदर होती हैं। तो लगभग ₹1.12-13 के करीब की यह एक टैबलेट आपको पड़ती है। पर डे यदि 4 टैबलेट भी इसकी सेवन की जा रही हैं तो लगभग ₹4.5 पर डे की थेरेपी आपको इसकी बैठती है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं तुलसी घनवटी के बारे में यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी यदि आपको पसंद आई हो तो वीडियो पर आप एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। सबसे लास्ट में आपसे मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि हमारा यह चैनल हिंदी मेडिसिन रिव्यूज, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में लगा घंटी का बटन दबा करके नोटिफिकेशन ऑल पर आप क्लिक कर लीजिए, जिससे कि हमारी आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास में लगातार पहुंचते रह सकें। बहुत जल्दी ही मैं एक और नई वीडियो में किसी नई मेडिसिन की जानकारी के साथ में आपसे मुलाकात करूंगा। तब तक आप अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।